अभी हम लाए थे मीशो से, ऑर्डर किए थे माइक। माइक और स्टैंड किए थे ऑर्डर। मतलब माइक आ गया है, स्टैंड आया अभी आया भी नहीं। स्टैंड था, मतलब माइक कैसे आया पहले। माइक 350 का था, ज्यादा दाम का। स्टैंड था 195 का। देखो, इस दोनों एक ही दिन ऑर्डर किए थे, स्टैंड और माइक। आज कल माइक आ गया है, अब देखिए आप सब देख रहे हैं। माइक से अभी हम वीडियो बना रहे हैं। वीडियो आवाज अभी चेक करेंगे इसका भी कैसा आवाज आ रहा। अभी हॉर्न का आवाज आ रहा, माइक का आ रहा है तो इस माइक का आ रहा है। अभी हम चेक करेंगे दूर जाके, आप सब देखिएगा। तो हुआ क्या, देखो इस देखो मीशो क्या करता है, ज्यादा दम का जो रहेगा उसको जल्दी हो जाता है। अब आज चेक करते हैं, देखते हैं क्या कैसा है। देखो, मीशो वाला बहुत गलत किया है। ये तो ऐसा डिब्बा, अगर यहाँ ये पहले महंगा वाला पहले आ जाता है। अरे अब आज चेक करते हैं इसका सही है, फोन का आ रहा है क्या, माइक का आ रहा है। अभी जाते हैं दूर, इसको लगा देते हैं यहाँ पे। वहीं पे लगा देते हैं, यहाँ पे लगा देते हैं इसको। दूर में रहेंगे तब ना पता चलेगा क्या किसका आवाज है। अभी देखते हैं दूर जाके। वहाँ पे सीढ़ी दिख रहा है। अभी जाकर देखो। हम्म, अभी जाते हैं दूर, आवाज आ रही है। अब बताइए, अब आवाज सही जा रहा है कि नहीं जा रहा है। हम लोग इस सीढ़ी पे हैं, आवाज सही जा रहा है। कमेंट में बताइएगा किसका आवाज जा रहा है, हमारे में जा रहा है कि नहीं। इतना दूर आ गए हैं। चलो अब मिलते हैं, आप सबको दिखाते हैं कैसा आवाज गया दूर से। आप सब कमेंट करके बताइएगा। देखिए, मेरा चेहरा ही नहीं दिखता है यहाँ। ये तो भाई ये जो है इसमें इसी में आता है। चलो आप सबको दिखा दें, कमेंट में बताइए कैसा आवाज इसका जा रहा है। तो मिलते हैं।